गुड मॉर्निंग फ्रेंड। आज जब मैं सुबह सुबह उठा तो छत पे घूमने के लिए गया तो देखा पड़ोसी के दीवार पर एक बंदर बैठा है। तो आज था मंगलवार, दिन था हनुमान जी का, तो मैंने सोचा लाके कुछ इसको खिलाएं। तो मैंने लाकर गेहूं दिया, तो गेहूं खा रहा है अच्छे से और डर भी लग रहा है कहीं मुझे काट ना ले। लेकिन आप लोग जानते हैं काटने पर तो 300 लगते हैं, लेकिन खा रहा है इतने अच्छे। आज मजे ले रहे हो? अरे हमको ना देखो, हम कुछ कहेंगे नहीं तुमको। खाओ अच्छे से। खा रहा है इतने प्यार से और देख रहा है इधर उधर कोई कोई दूसरा बंदर ना आ जाए। हमको भी देख रहा है, देखो।